तो आज की रेसिपी किलर मसालों से अचारी अत्याचारी चिकन की रेसिपी। मसाले को एक बर्तन में निकालेंगे, इसमें 2 टेबल स्पून दही ऐड करेंगे और 1 टेबल स्पून देसी घी और आधा नींबू का रस निचोड़ देंगे और 3-4 टेबल स्पून पानी ऐड करके इसका गाढ़ा पेस्ट बना लेंगे। 250 ग्राम चिकन लेंगे और मसाले की कोटिंग अच्छे से कर देंगे। आप इसे एयर फ्रायर कर सकते हैं, बारबेक्यू कर सकते हैं या डीप फ्राई कर सकते हैं। चिकन में मसाला लगाकर इसे 60 मिनट के लिए रखना है। इसके बाद मैं इसे एयर फ्रायर में बनाकर तैयार कर रही हूँ। तो 185 के टेम्परेचर पर इसे 21 मिनट बनाएंगे। तो ये देखिए इसे पकते हुए 21 मिनट हो चुके हैं। तो आप भी इसे बनाएं और बनाकर एंजॉय करें। काफी टेस्टी चिकन इससे बनकर तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें और इस वीडियो को लाइक करें और अपनी फैमिली और फ्रेंड में शेयर जरूर करें।